हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल शिवटेक स्मार्ट में। मैं आज आपके लिए इंटेल का i3 9 जनरेशन बोर्ड प्रोसेसर और ग्राफिक्स कार्ड के बारे में बताने जा रहा हूं और बहुत कम बजट में ये आपको अवेलेबल है। मेरे को तो खुद को बिलीव नहीं हो रहा है कि भाई इतने कम बजट में इंटेल ने फर्स्ट टाइम i3 9 जनरेशन लॉन्च किया है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में बने रहिए, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि ये देखो, ये मेरे पास तीनों ऑप्शन दिए हुए हैं। ये देखो ग्राफिक्स कार्ड है, ये देखो गीगाबाइट का ग्राफिक्स कार्ड है, ये मदरबोर्ड है और ये प्रोसेसर है। ये तीनों ही एक साथ ही इंस्टॉलेशन होंगे। तो फ्रेंड्स, फिलहाल तो मैं आपको इनके बोर्ड, प्रोसेसर और ग्राफिक्स कार्ड के बारे में ही बताऊंगा। एक एक करके मैं इन गैजेट्स के बारे में आपको बताता हूँ। फिलहाल देखो, ये प्रोसेसर के बारे में बता रहा हूँ मैं। ये देखो 9 जनरेशन इंटेल कोर i3 का ये प्रोसेसर इसमें दिया हुआ है। ये देखो i3 9 जनरेशन का ये इसमें प्रोसेसर है। और ये देखो, मैं इसको आपको ओपन करके दिखा रहा हूँ। ये देखो, ये इसके अंदर ये इसका लोगो है, इंटेल कोर i3 9 जनरेशन का। ये देखो यहाँ लोगो दिख रहा है। ये देखो बिल्कुल प्रॉपर तरीके से यहाँ देखो आप, ये देखो। और बढ़ते हैं इसके प्रोसेसर की तरफ। ये देखो फ्रेंड्स, ये देखो इंटेल आर i3 है और 9 जनरेशन का इसमें 9100F ये इसमें प्रोसेसर है। और इस प्रोसेसर की गीगाहर्ट्ज़ आ रही है 3.6 गीगाहर्ट्ज़ का ये प्रोसेसर दिया हुआ है। ये देखो, और चलते हैं इसके फैन की तरफ। फैन जुड़े हुए लोगों ने, ये देखो फ्रेंड्स, ये इसमें इंटेल का ही फैन दिया हुआ है। ये देखो बिल्कुल ओरिजिनल फैन है ये देखो, इसे आप प्रॉपर तरीके से लगा सकते हो। और ये देखो, और फीचर्स के बारे में बताता हूँ मैं इसके। ये देखो, ये इसमें MRP दी हुई है 17,500 रुपये। ये देखो, अगस्त 2019 की मैन्युफैक्चर है, लेटेस्ट i3 9 जनरेशन का प्रोसेसर है। 17,500 की इसमें MRP दी हुई है। अभी मैं इसके पूरे बंडल की कंप्लीट आपको प्राइस बताऊंगा। और ये देखो, इसमें बाई मैन्युफैक्चर है, मेड इन वियतनाम। और मैं बढ़ता हूँ इसके मदरबोर्ड की तरफ। ये देखो फ्रेंड्स, ये इसका मदरबोर्ड है। तो फ्रेंड्स, ये इसमें मदरबोर्ड लगाएंगे, वो प्रोसेसर इस मदरबोर्ड के अंदर लगाएंगे। फिलहाल मदरबोर्ड के फीचर्स के बारे में बताता हूँ। गीगाबाइट का ये मदरबोर्ड है। अल्ट्रा ड्यूरेबल जो सिस्टम हर मदरबोर्ड में आता है वो सब अवेलेबल है इसमें। ये देखो, मॉडल की सीरीज है H310M S2 2.0। ये इसमें ये देखो इंटेल चिप इनसाइड आप इसमें कर सकते हो। इस मदरबोर्ड में आप 8 जनरेशन 9 जनरेशन आप प्रॉपर्ली इसमें लगा सकते हो। स्मार्ट फैन सिस्टम ये यहाँ दिया हुआ है इसमें। फ्रेंड्स, ये देखो, इसमें अल्ट्रा ड्यूरेबल मदरबोर्ड का ये इसमें दिया हुआ है ऑप्शन। और ये देखो, इसकी बाई मैन्युफैक्चर अगस्त 2019 है। ये देखो लेटेस्ट मदरबोर्ड है। और ज़्यादा फीचर्स जो इसके हैं वो मैं आपको और हाईलाइट आपको बताना चाहता हूँ। ये देखो इसका मॉडल यहाँ दिया हुआ है H310M S2 2.0। ये देखो, यहाँ इसमें CPU सपोर्ट दिया हुआ है। 8 जनरेशन का आप इसमें प्रोसेसर और 9 जनरेशन का प्रोसेसर ही आप इसमें लगा सकते हो। तो करता हूँ इस बॉक्स की अनबॉक्सिंग और देखते हैं क्या क्या है इसमें फीचर्स। ये देखो, हर बार की तरह ही ये SATA पोर्ट दिए हुए हैं जो बेस्ट क्वालिटी के आते हैं। ये देखो, और ये मदरबोर्ड की आती है ब्लेड। ये देखो फ्रेंड्स, ये इसका यूजर मैनुअल है जो आप इसमें देख सकते हो। ये इसमें जो ऑप्शन है वो सारे इसमें दिखा रखे हैं। ये देखो, और ये है मदरबोर्ड की ड्राइवर की CD। ये देखो, इसमें नॉर्टन नाम का ही इसमें एंटीवायरस भी आपको फ्री में ही मिलेगा वो, लेकिन 1 मंथ के लिए ही आता है। ये इसमें मदरबोर्ड की CD है जो आप इसमें ग्राफिक्स, लैन और VGA के इंस्टॉल कर सकते हो आप इसमें। और चलते हैं मदरबोर्ड की तरफ। मदरबोर्ड में देखते हैं क्या क्या फीचर्स हैं, वो आपको मैं एक एक करके बताता हूँ इसमें। ये है मदरबोर्ड का फर्स्ट लुक जो आपको मैं दिखा रहा हूँ। ये देखो, और एक एक करके मैं सारे फीचर्स के बारे में आपको बताता हूँ इसमें क्या क्या ऑप्शन है। ये देखो,
यहाँ आप माउस लगा सकते हो, यहाँ कीबोर्ड लगा सकते हो। PS2 माउस भी इसमें प्रॉपर तरीके से आप इसमें लगा सकते हो। 2.0 के ये देखो 4 USB पॉइंट दिए हुए हैं यहाँ, ये देखो, और 3.0 के 2 यहाँ ऑप्शन दिए हुए हैं। 3.0 की USB, और ये लेन का सपोर्ट है जो आपको अच्छी स्पीड देखने को मिलेगी। और 5-in-1 इसमें ऑडियो दिया हुआ है ही। और इसके सारे फीचर्स के बारे में एक एक करके और बता रहा हूँ मैं आपको। ये देखो, यहाँ आ जाओ, यहाँ देखो, यहाँ देखो, ये देखो 3.0 का यहाँ ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ ये देखो मदरबोर्ड के अंदर ही 3.0 का ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आप कैबिनेट हेवी लगाते हो तो उसमें भी आगे कैबिनेट में भी 3.0 यहाँ सपोर्ट करेगा। 4 SATA पोर्ट यहाँ दिए हुए हैं और 2 RAM के स्लॉट यहाँ दिए हुए हैं। आप इसमें 8 GB करके 2 RAM लगा सकते हो, 16 GB तक, ये देखो। और यहाँ आपको CPU को इंस्टॉल करना है। यहाँ ये देखो, मैं यहाँ इंस्टॉल करके आपको दिखा देता हूँ CPU को। ये देखो फ्रेंड्स, मैं इसको CPU को यहाँ इंसर्ट करने जा रहा हूँ। ये देखो, ये CPU के दोनों स्लॉट हैं। ये देखो, मदरबोर्ड को आपको यहाँ मेंशन कराना है प्रॉपर तरीके से और आप इसको लगा सकते हो। ये देखो, प्रॉपर इंसर्ट हो गया है ये इसमें। ये देखो, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से ये मैंने इसको इंसर्ट कर दिया है। और फैन को भी मैं इंसर्ट करने जा रहा हूँ। ये देखो, इनको स्क्रू में प्रॉपर तरीके से आपको इंसर्ट करने हैं और ज़्यादा कुछ करना नहीं है। ये देखो, मैं फ़ैन को इंस्टॉल करके आपको दिखा रहा हूँ इसमें। ये देखो, ऊपर की तरफ से प्रेस करना है आपको, बिल्कुल ईजी है। लॉक होने के बाद में आपको इनको सराउंड की तरफ से घुमाना है। ये देखो, बिल्कुल तरीके से प्रॉपर तरीके से ये इसमें इंस्टॉल कर दिया है। और यहाँ लगाना रहता है अपने को। ये देखो, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से ये इसमें इंसर्ट हो गया है। अब आपको मैं चलता हूँ ग्राफिक्स कार्ड की तरफ। ये देखो फ्रेंड्स, गीगाबाइट का ये इसमें 2 GB का NVIDIA की चिप लगी हुई है और 710 DDR 2 GB का DDR5 इसमें ग्राफिक्स कार्ड है। फ्रेंड्स, इस मदरबोर्ड में जो सबसे बड़ी इशू है वो VGA आपको, अगर आप इसमें ग्राफिक्स कार्ड नहीं लगाओगे, इसमें ग्राफिक्स कार्ड लगाना अनिवार्य है, क्योंकि ये जब तक आप इसमें लगाओगे नहीं तब तक आपको इसमें डिस्प्ले आउटपुट मिलेगा नहीं। ये ग्राफिक्स कार्ड इसमें आपको लगाना है 2 GB का। तो फ्रेंड्स, ये था मदरबोर्ड प्रोसेसर जो मैंने आपको बताया, i3 9 जनरेशन। ये इसमें प्रोसेसर और मदरबोर्ड है जो भी मैंने आपको सीरीज बताई, 310 की सीरीज है गीगाबाइट की। और ये देखो, ये 2 GB का ग्राफिक्स है। ये ग्राफिक्स कार्ड आपको इसमें इंसर्ट करना ही है, क्योंकि ये जब तक आप इसमें इंसर्ट नहीं करोगे तब तक आपको VGA का आउटपुट मिलेगा नहीं। आपको इसमें 2 बेनिफिट एक साथ हो रहे हैं, क्योंकि आप नॉर्मली 2 GB का ग्राफिक्स कार्ड इसमें इंसर्ट कर ही रहे हैं, साथ में आपको इसमें i3 9 जनरेशन का प्रोसेसर मिल रहा है। पूरे कॉम्बो के भी मैं प्राइस बताऊंगा, आप बिलीव नहीं कर पाओगे दोस्तों, बहुत कम प्राइस में ये i3 9 जनरेशन का इसमें आपको बोर्ड, प्रोसेसर, ग्राफिक्स कार्ड मिल रहा है। और 2 GB ग्राफिक्स में आप नॉर्मली गेम भी खेल सकते हो, एडिटिंग भी कर सकते हो। अब मैं इसकी बताने जा रहा हूँ प्राइस। आप प्राइस सुनोगे तो बिलीव नहीं कर पाओगे, केवल 12,500 रुपये में ये आपको तीनों प्रोडक्ट अवेलेबल हैं। मदरबोर्ड, प्रोसेसर, ग्राफिक्स कार्ड, तीनों प्रोडक्ट की आपको वारंटी मिलेगी 3 ईयर आपको इसमें वारंटी मिलेगी। 12,500 रुपये में i3 9 जनरेशन का बोर्ड, प्रोसेसर और ये ग्राफिक्स कार्ड आपको मिल रहा है ब्रांडेड। और क्या चाहिए दोस्तों, बहुत कम बजट में ये प्राइस का इशू इस बार ही ड्रॉप हुआ है अभी। तो फ्रेंड्स, आप इसमें एडिटिंग और नॉर्मल गेमिंग अगर आप इसमें खेलते हो तो प्रॉपर तरीके से कोई इशू आपको आएगा नहीं। और इंटेल का i3 9 जनरेशन प्रोसेसर है ही। आई होप वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। हैव ए नाइस डे। जय हिंद, वंदे मातरम।